अस्सलाम वालेकुम जी। आज नई रेसिपी, नई डिश, नई वीडियो लेके हाज़िर हूँ जनाब की खिदमत में। आज मैंने बनाए हैं स्नैक, एक नए तरीके से, एक बिल्कुल अलग तरीके से, एक डिफरेंट तरीके से। शुरू करते हैं आज की वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। इसके लिए 1 कप मैंने मैदा लिया है, उसमें आधा चम्मच नमक वैसे हस्बे ज़रूरत होता है, आधा चम्मच अजवाइन और 2 चम्मच आयल, कुकिंग आयल के। अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। और फिर इसको हम पानी से गूंदेंगे। जब आयल इसमें सही तरह मिक्स हो जाएगा फिर हम इसको पानी से गूंदेंगे। मुझे आटा थोड़ा कम लग रहा था, इसलिए मैंने आधा कप और डाल दिया। मैंने 1.5 कप कर लिया था, उस हिसाब से आप नमक अजवाइन देख लें, क्योंकि आटा मुझे कम लगा है 1 कप, वो तो मैंने अकेले ही खा जाने हैं। इस तरह अच्छी तरह आटे को गूंद लिया है पानी डाल के। बाकी रेसिपी आपने देख ली। 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच अजवाइन। जो हम बनाएंगे साटा, 4 चम्मच मकई का आटा, 4 चम्मच मैदा और 4 चम्मच ही घी। रेसिपी आप देखें, आपको इंशाल्लाह मज़ा आएगा। और चीज़ बना के जब ट्राई करेंगे, खाएंगे, तो इंशाल्लाह आपको और ज़्यादा मज़ा आएगा। बहुत ही कमाल की चीज़ बनी है, बहुत ही कमाल की। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये हमारा मिक्सचर, ये हमारा साटा आपको दिखाएंगे कि ये कितने काम की चीज़ है। इसके बगैर हमारी रेसिपी नामुकम्मल है, अधूरी है, बेजान है, टेस्टलेस है। चलें जी, ये हमारा आटा जो हमने 1.5 कप गूंद के रखा था, तकरीबन 1 घंटा हमने इसको रखा था गूंद के। ये भी आपने याद रखना है, 1 घंटा आपने इसको गूंद के रख देना है, छोड़ देना है। उसके बाद अब ये वाली स्टेप आएगा। इसको आप छोटे छोटे 4 पीसेस में काट लें। इसको रोटी के तरह इसका पेड़ा बना लें, जैसे हम रोटी बनाते हैं। फिर इसको बेलने की मदद से बेल लें, ऐसे। अब इसकी हमने रोटी ही बनानी है एक तरह से। साथ साथ आटा डस्ट करते रहें ताकि आसानी से बेलना चलता रहे, रोटी बेलती रहे। नए आने वाले तमाम दोस्त चैनल को सब्सक्राइब कर दें। पुराने वाले दोस्त कमेंट, लाइक, शेयर कर दें। आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया, आपके इनामात का शुक्रिया। वीडियो को मुकम्मल देखा करें। ये लें जी, इस तरह हमारी रोटी तैयार हो गई। अब उस पर जो हमने साटा तैयार किया था, जो मिक्सचर तैयार किया था, वो इस तरह लगा दें। हाँ यार, वैसे हाथ नाल काम करने का अपना ही मज़ा है। वो सिर्फ वीडियो के चक्कर च ना तुहानू लोगों दिखाने वास्ते चीज़ों की हेल्प लैनी पैंदी है, वरना हाथ से काम करने का एक अपना ही मज़ा है। लें जी, इस तरह इसके ऊपर हम साटा लगा देंगे अच्छी तरह। अब हमने जो 4 रोटियां बनाई हैं अलग अलग, उनमें से दूसरी रोटी अब इसके ऊपर लगा देंगे, ऐसे। ठीक हो गया जी। अब फिर इसके ऊपर साटा लगाएंगे।
चलो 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 चलो। फिर ऐसे उसको हाथ से उंगलियों से अच्छी तरह फैला देंगे, अच्छी तरह लगा देंगे, और उसके बाद तीसरी रोटी इसके ऊपर रख देंगे। ज़्यादा हो गया, थोड़ा सा वापस डालना पड़ेगा। ये चारों रोटियां मुकम्मल हो गई थीं। मैंने वीडियो को शॉर्ट कर दिया। 4 रोटियां मुकम्मल होने के बाद अब उसको इस तरह फोल्ड करेंगे, ऊपर वाली के ऊपर। फिर आपने साटा लगाना है और फिर इस तरह फोल्ड करना है। ये चेक करें। ऐसे, फिर ऐसे। ये लें जी, थोड़ा सा दबा दें। अब बेलने से फिर शुरू हो जाएं। पहले थोड़ा सा इसको ऐसे दबा लें ताकि इसकी जो तय हैं, इसके जो लपेटे हैं, वो खुले नहीं। अब इसको मैदा अच्छी तरह डस्ट करके इसको बेलना है जी। फिर हमने रोटी की शक्ल देनी है इसको। ये ऐसे रोटी जितना ही इसकी मोटाई होनी चाहिए, एक नॉर्मल रोटी जैसे होती है, उससे ज़्यादा ना हमने बारीक करना है ना ही मोटा रखना है। उसके बाद हम इसको कट करेंगे। मैंने इसको बर्फ़ी स्टाइल में काटा है, आप इसको गोल भी काट सकते हैं, लंबी शेप में भी काट सकते हैं, मतलब जैसे आपका दिल करे। आप ट्रायंगल में भी काट सकते हैं, वो आपकी अपनी मर्ज़ी है। क्योंकि जाने तो मुंह में ही हैं, दांतों ने इनको चबा चबा के वैसे इनका वापस मैदा बना देना है। जो मर्ज़ी आप डिज़ाइन दे लें, वो आपकी अपनी खुशी है, आपकी अपनी मर्ज़ी है। ऐसे ऐसे ऐसे। अगर पिज़्ज़ा कटर हो तो उससे आसानी से कट जाएगा। मैं छुरी की मदद से काट रहा हूँ। उसकी रीज़न ये है कि मेरे पास पिज़्ज़ा कटर नहीं है। ये लें जी। ऐसे ऐसे। ये लें जी, हमारे क्यूब्स तैयार हो गए। अब इनके ऊपर तिल लगा रहा हूँ मैं, वाइट तिल, सफ़ेद तिल। ये मेरी अपनी मर्ज़ी है, मेरी अपनी खुशी है, ज़रूरी नहीं है, ये ऑप्शनल है, आप स्किप कर सकते हैं। चलें जी, अब इनको फ्राई करते हैं। बेलने की मदद से थोड़ा दबा लें, क्योंकि तेल हमने ऊपर रखे हैं ना, तो वो ऊपर ऊपर ही पड़े थे, वो फ्राई के टाइम पे अलग हो जाएंगे। तो दबाने से थोड़ा उनमें रच बस जाएंगे। यहाँ हमने आयल ले लिया है फ्राई करने के लिए। आयल आप देख सकते हैं, तकरीबन 2 कप आयल है। देखें कैसे फूल रहे हैं, फूल भी रहे हैं, और जैसे जैसे फ्राई हो रहे हैं वो आयल के ऊपर आ रहे हैं, तैर रहे हैं। ये है इनका कमाल। यार यकीन करें, आपने बहुत सारे नमक पारे या इस तरह के स्नैक खाए होंगे, लेकिन ये बहुत ही कमाल की चीज़ है। आप ट्राई करें, मैं तो कहता हूँ ज़रूर ट्राई करें और दुआएं दें। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। गोल्डन ब्राउन होने तक इनको फ्राई करना है जी। ये माशाल्लाह माशाल्लाह कितना प्यारा कलर आ रहा है।
लें जी, चेक करें माशाल्लाह। चलें, ज़बरदस्त हो गया जी। ये लें जी, सारे फ्राई हो गए 1 बाय 1। ये शक्ल बनी है, ये चीज़ बनी है, आप देख सकते हैं। चाय के साथ एंजॉय करें आप भी, अब मुझे भी एंजॉय करने दें। दुआओं में याद रखें, सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। ये देखें क्रिस्पी क्रिस्पी, ये ज़बरदस्त। चलें जी, गुड हो गया। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।